अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, क्या हाल है आप लोगों के सबके। तो आज मैं मछली बनाने जा रही थी। मछली का सालन बना रही हूँ ये मैं, और ये दही वाली मछली कहलाती है। यहाँ पे मैंने राई दाना और मेथी दाना और कलौंजी ली है। हम वज़न एक एक टीस्पून ले लें या एक एक 1.5 टीस्पून ले लें। अच्छा जी, इसके बाद मैंने यहाँ पे 2 प्याज और 3 टमाटरों को ग्राइंड कर लिया है अच्छे से, और इसको मैं इस तरीके से रखूँगी और इसको मैं यूज़ करूँगी ग्रेवी के लिए। यहाँ पे मैंने सौंफ को दरदरा सा पीस लिया था, और मैंने यहाँ पे 6 हरी मिर्चें जो हैं छोटी वाली, उसको मैंने काट के रख लिया है गार्निशिंग के लिए। मैं अपनी मछली के अंदर पहले दही लगा के इस तरह से 15 मिनट तक के लिए रख दूँगी, और ये मैरिनेट होती रहेगी, और मैं बाकी अपना जो ग्रेवी का सामान है वो रेडी करूँगी इसके बाद। और इस तरह से मछली बहुत मज़े की बनती है। मैं इसको फ्राई नहीं करूँगी, डायरेक्ट ही इसको मैं डालूँगी ग्रेवी के अंदर, और अच्छी लग रही होती है। बाकी अब मैंने तेल गरम किया है। तेल के अंदर मैं अपना राई दाना, मेथी दाना और कलौंजी जो कलौंजी मैंने निकाल के रखी थी वो मैं इसमें शामिल कर दूँगी, और इसको हल्का सा फ्राई करूँगी। फ्राई होने के बाद मैं इसमें जो मैंने प्याज और टमाटरों का पेस्ट बना के रखा था वो इसके अंदर ऐड कर दूँगी। बहुत ही अच्छी मछली बनी थी और सबको पसंद आई थी घर में भी। और थोड़ा सा अगर आप लोग भी चटपटा खाने के शौकीन हैं तो इस तरह से फ़िश ग्रेवी बनाएं। ये बहुत ही अच्छी बनती है और किसी भी तरह की कोई भी स्मेल नहीं आती। अगर आप अपनी फ़िश को धोते वक्त नमक के पानी में थोड़ी देर के लिए डाल दें तो फ़िश की जो स्मेल वगैरह होती है वो ख़त्म हो जाती है। इसके बाद मैंने ये पेस्ट इसके अंदर ऐड कर दिया है, और इसके बाद फिर मैं अपने स्पाइसेस इसमें ऐड करूँगी, और जो दरदरी सौंफ मैंने पीसी थी वो भी मैं इसमें ऐड कर दूँगी। इस तरह से पहले मैं मसाला भून लूँगी और सबसे लास्ट में मैं इसमें फ़िश ऐड करूँगी। और इस मसाले के अंदर भी मैं दही ऐड करती हूँ, वो आपको आगे आने वाले स्टेप में पता चलेगा कि मैं कब वो दही ऐड करती हूँ इसके अंदर। और अब मैं इसके अंदर अपने स्पाइसेस ऐड करूँगी, और सबसे पहले मैं इसमें अपनी सौंफ ऐड करूँगी जो मैंने दरदरी सी पीस ली थी। इसकी बहुत अच्छी सी खुशबू जो है वो ग्रेवी में आ जाती है और मुझे बहुत पसंद है। ये सारा चार गोश्त का मसाला है जो कि मैं अपनी ग्रेवी के अंदर ऐड करती हूँ। अगर आप लोग चाहें तो इसके अंदर फ्रेश धनिया लें, जो साबुत धनिया होता है उसको कूट के भी इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने तो नहीं किया था लेकिन वो भी अच्छा फ्लेवर देता है। अच्छा, इसके बाद जो है वो मैं अब इसमें सारे नमक ऐड करूँगी अकॉर्डिंग टू योर टेस्ट। लोग कितना नमक यूज़ करते हैं, जैसे खाते हैं बिल्कुल उतना ही यूज़ करिएगा। यहाँ पे मैंने अपना नमक जो है वो 1 टेबल स्पून ऐड किया है, और इसके बाद जो है वो मैं इसके अंदर पिसी हुई मिर्च ऐड कर रही हूँ। मैंने ज़्यादा नहीं की है, 1 टेबल स्पून से भी कम की थी, क्योंकि मैं हरी मिर्चों को छोटा छोटा काट के इसमें डालूँगी तो मिर्चें तेज़ भी हो सकती हैं, और मुझे इसका ध्यान भी रखना था। यहाँ मैंने पिसा हुआ धनिया ऐड किया है, और इसके बाद मैं इसमें हल्दी ऐड करूँगी। मछली के सालन में या प्राउंस के सालन अगर आप लोग बना रहे हैं तो हल्दी का इस्तेमाल थोड़ा ज़्यादा करिएगा। इसके बाद मैंने अदरक लहसुन का पेस्ट इसमें 3 टीस्पून ऐड किया है, क्योंकि ये बहुत ही मज़े का लगता है मुझे, तो वही सालनों में अदरक लहसुन ज़्यादा यूज़ करती हूँ मैं। और उसके बाद मैं इसमें भुनाई करूँगी अदरक लहसुन की, और इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसको ढक के 15 मिनट तक के लिए छोड़ दूँगी हल्की आंच पे। और थोड़ी देर के बाद जब मैंने ढक्कन को हटाया था तो शक्ल कुछ इस तरह से थी। अब मैंने थोड़ा मीडियम फ्लेम करके इसको भूना था, और भूनने के बाद मैंने इसके अंदर दही ऐड कर दिया था। मैं 2 स्टेप्स में दही डालती हूँ, जब भुनाई कर रही होती हूँ उस वक्त दही डालती हूँ, और जब फ़िश में डालती हूँ तो फ़िश में मतलब फ़िश के अंदर जो मैरिनेशन का दही होता है वो फिर इसमें ऐड हो जाता है। और बस अब मैं इसके अंदर हाफ़ कप, जो हम चाय का कप होता है, हाफ़ कप आप उसका दही लेके मेजर करके इसमें ऐड करें। दही से बहुत ही मज़ेदार सा टेस्ट आता है मछली का, और ये दही वाली मछली है, ज़रूर बना के देखिएगा। सर्दियाँ आ रही हैं तो लोगों के घर में सर्दियों में ज़रा ज़्यादा ही फ़िश और प्रॉन्स वगैरह खाए जाते हैं, क्योंकि आप लोगों को पता है कि गर्मी की वजह से जो हाई ब्लड प्रेशर के मरीज़ होते हैं वो थोड़ा अवॉइड ही करते हैं फ़िश वगैरह को। तो गर्मियों में तो वैसे ही नहीं खाई जाती है, ज़्यादा गर्म होती है क्योंकि,
तो सर्दियों में ही हमारे यहाँ भी ज़्यादा बनती है। यहाँ पे मैंने दही ऐड कर लिया है। मैं जो है अपनी फ़िश के हिसाब से दही ले रही हूँ, तो मैंने यहाँ पे दही डाल दिया है। अब मैं इसके बाद इसमें और भुनाई करूँगी और उसके बाद फिर मैं इसके अंदर अपनी फ़िशेस को ऐड कर दूँगी। बुनाई कंप्लीट होने के बाद सालन कुछ इस तरह से दिख रहा था और ये देखिए कितना गाढ़ापन आ गया है इसमें। और अब मैं इसी के अंदर अपनी फ़िश ऐड करूँगी। पानी बिल्कुल भी ऐड मत करिएगा, क्योंकि ऑलरेडी जो है दही का पानी निकलेगा, फ़िश का पानी निकलेगा, तो बहुत पानी वाला सालन हो जाता है, तो वो मज़े का नहीं लगता। बस जो फ़िश के अंदर जो दही लगा हुआ है वही पानी निकलेगा, तो उसी में फ़िश भी पक जाएगी। और बस इसके बाद मैंने गार्निशिंग वगैरह का सामान डाला था और बस मेरा खाना बिल्कुल रेडी था। हमने चावलों के साथ ये फ़िश खाई थी और बहुत टेस्टी बनी थी। कुछ इस तरह से मैंने फ़िशेस को सारी पीसेस को इस तरह से रखा था, बिछा दिया था। और एक के ऊपर एक मत रखिएगा, इससे ये होता है कि फ़िश टूट जाती है और फ़िश के पीसेस जब टूट जाएँ तो वो बहुत बुरे लगते हैं, अच्छे नहीं लगते सालन में। तो इससे ये होता है कि इसका जो मीट होता है ना वो बहुत सॉफ्ट होता है, तो बिल्कुल बिखर जाता है सालन के अंदर, तो वो बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता, ना खाने में ना देखने में। क्योंकि अगर आप सर्विंग कर रहे हैं और आपकी फ़िश बिखर गई है तो वो बहुत ज़्यादा अजीब सी लग रही होती है। तो एहतियात करिएगा जब आप फ़िश डाल दें, तो इसमें ज़्यादा चम्मच ना चलाएँ, बल्कि जो आपका बर्तन हो या कढ़ाई हो उसको आप वैसे ही पकड़ के हल्का सा हिला दें। चम्मच से ना हिलाएं सालन को, क्योंकि इससे फ़िश टूट जाती है। इसके बाद जो है ढक के 15 मिनट तक के लिए फ़िश को पकाएं। तो जी रेडी हो जाने के बाद कुछ इस तरह से शक्ल आई थी और बहुत ही मज़ेदार लग रहा होगा आप लोगों को देखने में भी सालन, और खाने में भी ऐसे ही मज़े का था। और इंशाल्लाह आप लोग भी ट्राई करिएगा, आप लोगों को अच्छी लगी होगी इसकी रेसिपी। और अगर अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करें मेरे चैनल को और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। दुआ में बहुत याद रखिएगा। इसी के साथ अब इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।